सोनिया 22 इयर्स ऑफ एज, स्टूडेंट ऑफ बीए एंड मैरिड, हैविंग लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड ऑफ 15 अगस्त 2020, एडमिटेड रेजिडेंट ऑफ द बहरिया टाउन लाहौर, एडमिटेड वाया आउट पेशेंट डिपार्टमेंट ऑफ सर गंगाराम हॉस्पिटल ऑन 19 अगस्त 2020 विद प्रेजेंटिंग कंप्लेंट ऑफ फीलिंग ऑफ मैस ऑफ एब्डोमेन फ्रॉम 1.5 मंथ. My patient was in usual state of health 1.5 month back when she noticed a presence of a mass in lower abdomen. Initially, it was small in size, but it increased in the size rapidly. It is associated with the lower abdominal pain, which is gradual in onset, mild to moderate in intensity, dull in character, non-radiating, intermittent, relieved by aggravated by doing the household activities and with the passage of the day, and relieved by taking some rest or some medications. Also, there is no history of the shortness of breath, urinary retention, bowel complaints, leg swelling or pedal edema. There is no history of the menstrual irregularities or heavy menstrual bleeding. There is no history of the weight loss, anorexia or vomiting. Weight loss, anorexia or family history of the breast, ovarian, colorectal or endometrial carcinoma. There is no history of the excessive hair over the face and the body, or sudden deepening of voice. There is no history of the pain during menstruation. There is no history of the fever with low grade fever with cough or weight loss or contact with a tuberculosis patient. There is no history of the repeated vaginal discharges associated with fever or any instrumentation. For this complaint, there is no history of the yellowish discoloration of the sclera, or the chest pain hemoptysis, or the oliguria. She has never used or combined oral contraceptive pills. For these complaints, she visited our local doctor where her ultrasound was done, and she is told about some mass in the abdomen, and she was referred to the Sir Gangaram Hospital. During her stay in the hospital, her blood and urine tests are done and her ultrasound is done, and she is being told about mass in the abdomen, and plan of surgery is given to her, but the nature and the time of the surgery is not known to my patient. Her menarche was at 13 years of age. She had regular menstrual cycle of 6/28, soaking 1 to 2 pads per day with average flow. No history of the dysmenorrhea or intermenstrual bleeding. Her pap smear has never been taken. She is non-smoker, non-addict. With sleep and appetite are normal. No personal history of the diabetes, hypertension, asthma, tuberculosis, or any cardiac disease. Her past medical and surgical history is non-significant. There is no family history of the asthma, tuberculosis, cardiac disease, or TB, thyroid, and her father is a businessman, and they live in their own house of 4 rooms, and the necessities of their life are met with ease. On examination, now my patient of height 5.3 inches and weight of 52 kg, making her BMI 22 kg per meter square, sitting comfortably on bed, well oriented in time, place and person. Now, her blood pressure is 120/80, pulse is 90 beats per minute, regular good volume, respiratory rate is 18 per minute, and temperature is 98 degrees Fahrenheit. She is not pale, not jaundiced. Her oral dental hygiene is satisfactory. Thyroid is not enlarged. All accessible lymph nodes are not palpable. Breast is normal with normal nipple areola complex bilaterally, and no visible pulsation, striae, scar marks. No lump palpable in all 4 quadrants of the breast or the axillary tail. No spinal deformity or sacral pedal edema.
non-systemic examination, chest is moving symmetrically with respiration. She has normal vesicular breathing with no added sounds. There are no visible pulsations in the cardiac area. Her apex beat is in the fifth intercostal space. Her first and second heart sounds are audible with no added sounds. On abdominal examination, abdomen is protuberant. No visible pulsations, stria or the scar marks. No tenderness or visceromegaly. There is a mass of 26 weeks size in occupying the hypogastrium and umbilical region and the iliac region. This is non tender, have regular margins, soft to firm in consistency. Mobile from side to side and from above downwards, and lower limit is reachable. Percussion note is dull over the mass and resonant in the abdomen. Since she is unmarried, so sterile speculum examination and the local examination and is not done. जी डॉक्टर इरम, इन्वेस्टिगेशन. I need her blood group with RH factor. A positive. I need her complete blood count including hemoglobin in gram per deciliter, total leukocyte count in cubic millimeter and platelets in 10^9 per liter. Hemoglobin 8 gram per deciliter, TLC and platelets are normal. I want her peripheral smear and RBC indices including MCV in femtoliter, MCH in picogram per liter and MCHC in gram per liter. All three indices are reduced. I need her blood sugar random in milligram per deciliter. 130 milligram per deciliter. Any time blood sugar or the since she is admitted, any 6 levels of blood sugar done? Why you need 6 levels? Because if random is 130 milligram per deciliter. Then so what is timed normal and limit of random blood glucose level? Random blood glucose level should be less than 120. Are you sure? Fasting 100 or random 120? ये काले. ऐसा नहीं है. नहीं. अच्छा कितनी होनी चाहिए random? In pregnancy में random less than 140 normal है. और अच्छा. Outside pregnancy 160 normal है. ओके 160 या 180 है इसलिए कि 200 पे डायग्नोस्टिक होता है ना फॉर डायबिटीज. अच्छा ठीक है, मेरा ख्याल था कि अगर फास्टिंग 100 है तो फिर रैंडम 120 तक होनी चाहिए. अच्छा ठीक है. नो नो आई नीड हर हेपेटाइटिस बी सरफेस एंटीजन एंड एनटीएचसीवी स्टेटस. हेपेटाइटिस सी पॉजिटिव. इज इट कंफर्म्ड बाय इलाइजा? यस. I need her liver function test. What you need on liver function test? Including alanine, transaminase specifically, and also I need AST and bilirubin. Bilirubin 0.9, AST 30 and ALT 35. I need her renal function test including urine. Because my patient is having such a big mass of 26 week size, so and I need her renal function test. Okay, to see what the, you need on renal function test? I need her urea and creatinine. Urea is 35, creatinine 0.7. I need her urine complete examination including microscopy and biochemistry. In microscopy, I need pus cells, and in biochemistry, I need sugar and proteins. 1 to 2 pus cells, sugar and protein need. I need her abdominopelvic ultrasound
इन द पेल्विक अल्ट्रासाउंड आई नीड टू सी द ओरिजिन ऑफ द मैस इट्स ओरिजिन ऑफ द मैस ऑल्सो इफ इट इज ओवेरियन आई वॉन्ट टू सी the presence of the solid components is it's whether it's unilateral or bilateral presence of the ascites and presence of the ascites and in the abdomen also I need to see the size of the uterus endometrial thickness endometrial myometrial echo texture any adnexal pathology and the bilateral ovarian status and the presence of the fluid in the pouch of the Douglas okay. Plus I need abdominal ultrasound in which I need the status of the status of the kidney ureter bladder and okay. Kidney ureter bladder we'll discuss later Summarize. Further investigations will depend upon the ultrasound report. I may need tumor markers. Okay. Or will you give me tumor markers if available? No. It depends on the ultrasound. But since if I do not have ultrasound, then I may jump on to the tumor markers. Okay. Summarize. And my further investigations will depend upon the report of the tumor markers. I may need CT scan abdomen and pelvis. Okay, summary. Right. 22 years of age, unmarried, presented with the feeling of mass abdomen from 1.5 month. From 1.5 month. On examination, there is a 26-week size mass occupying the hypogastrium umbilical region and the iliac region. It has the cystic consistency, smooth surface, regular margin, non-tender, mobile, and the lower limit reachable. And the percussion node is dull over the mass and the resonant in the flanks. And on investigations, she is having iron deficiency anemia and she is hepatitis C positive. Okay. Can you narrate her gynecological history? Her menarche was at the age of the 13 years. She had regular menstrual cycle of 6/28, soaking 1 to 2 pads per day with average flow. No history of the intermenstrual bleeding or dysmenorrhea. And her pap smear has never been taken. Although pap smear, at which age pap smear starts? Pap smear starts at the age of the 14 years. Are you sure? हाँ जी यही इसकी रूटीन है 14 years से. Previously 14 था अब 25 नहीं है? लोग मैंने तो जो स्क्रीनिंग प्रोग्राम याद किया है उसमें 14 ही है ये ना आप आज आपने कंफर्म करना है अच्छा अगर न्यू आया है तो मुझे नहीं पता लेकिन क्योंकि मैंने जो याद किया न्यू नहीं पुराने में भी ये चेंज हो गई है चेंज है ये आपने एज कंफर्म करनी है और सेकंडली यहां पे जो कि हमारी सोसाइटी में अनमैरिड में गर्ल्स में यूजुअली पैप स्मियर नहीं लिया जाता ना अच्छा पैप्स मेर का भी जिक्र ना करूं ठीक है एज शी इज अनमैरिड ठीक है और वो जो स्क्रीनिंग है आरसीओबी और वो जो अगर अर्ली एज रिकमेंडेड भी है तो उस पे ये है कि पेशेंट की सेक्सुअल एक्टिविटी अर्ली एज पे स्टार्ट हो जाती है ऐसे ना जबकि हमारी पॉपुलेशन में हमें पता है कि जब तक फीमेल या पेशेंट इज अनमैरिड देयर इज नो रिस्क ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ एचपीवी ठीक है तो जब पेशेंट अनमैरिड है तो उसमें फिर आप या तो कह दो पैप स्मियर नॉट डन एज शी इज अनमैरिड ताकि एग्जामिनर को ये पता चल जाए यू नो पैप स्मियर मस्ट हैव बीन टेकन ठीक है ओके व्हाट इज योर डिफरेंशियल डायग्नोसिस माय फर्स्ट डिफरेंशियल डायग्नोसिस इज बिनाइन ओवेरियन मैस ऑन द बेसिस ऑफ द हिस्ट्री एग्जामिनेशन एंड क्लिनिकल इन्वेस्टिगेशंस माय फर्स्ट डिफरेंशियल इज ओवेरियन मैस व्हिच इज मोस्ट लाइकली बिनाइन इन द नेचर
because my patient has no history of the weight loss anorexia and there is no significant family history of the breast, ovarian and colorectal carcinoma, but it will be confirmed on the ultrasound. My second differential diagnosis is pregnancy, but it is ruled out because my patient had regular menstrual cycle and her last menstrual period is on the 19th August 2020 and it and will be it in differential. What are points in favor of pregnancy? Every mass in the reproductive age should be considered pregnancy until proved otherwise. If her LMP is 3 days ago, then she can have, can she have pregnancy? No, this is why I am good. This is why it is in my differential diagnosis, not my provisional diagnosis. You keep in mind, but on the basis of history and examination, you have excluded thing. The सारे ये प्रेगनेंसी का इतना कंफ्यूज करता है. अब मैंने प्रेगनेंसी टेस्ट भी इसीलिए नहीं मांगा क्योंकि वो देखो 3 days back था, लेकिन में आपका फुल ब्लैडर और प्रेगनेंसी आता जरूर है. हाँ, अगर आपके पेशेंट को 6 month का एमेनोरिया होता, 26 weeks का मैस है ना. हाँ जी, वैसे भी ये तो अनमैरिड है, इसमें तो मैं पूछते हुए भी ओके. अगर अनमैरिड भी है, अनमैरिड इज नॉट ए गारंटी टू नॉट गेटिंग प्रेगनेंट, वही ना, उसमें हमने फिर भी रूल आउट तो करनी ही है. हाउ यू एक्सक्लूड कि जब पेशेंट की एलएमपी ही आपकी 3 days अगो है, योर प्रेगनेंसी हैव बीन एक्सक्लूडेड ड्यूरिंग बायोडाटा. ठीक है, अब ये वाला ये देखो, हम ये हो सकता है कि मैं उसको एचओपीआई में कह जाऊं कि माय पेशेंट इज नॉट प्रेग्नेंट, ना कहूं अपनी मर्जी पे ही ना करूं प्रेगनेंसी का. यार देखो डॉक्टर इरम, अगर तो इसकी होती ना एलएमपी 6 month को, ठीक है, फिर तो आपका पहला डिफरेंशियल ही प्रेगनेंसी बनना था. और मगर पेशेंट्स कभी कभी मिसगाइड भी तो करते हैं ना. क्या कि पेशेंट को प्रेगनेंसी के कोई साइन सिम्टम्स ना होते, कोई मूवमेंट्स ना होती और 26 वीक्स तक प्रेगनेंसी अनडायग्नोस्ड होती. लेकिन वो अगला सवाल एग्जामिनर ये करता है कि पेशेंट्स तो फिर आपको गलत एलएमपी बता दे, तो आप सिर्फ एलएमपी की बेस पे उसकी प्रेगनेंसी कैसे रूल आउट कर सकते हैं? तो एलएमपी के अलावा हमारे पास कौन सा ऐसा है तरीका कि हम प्रेगनेंसी टेस्ट जो कॉस्ट इफेक्टिव है, जो जो पेशेंट आपको एलएमपी गलत बता सकता है वो आपको ये नहीं बता सकता कि आई एम प्रेग्नेंट. एक बात है ना? अच्छा क्या प्रेगनेंसी व्हाई पेशेंट विल हाइड प्रेगनेंसी फ्रॉम यू? अगर पेशेंट आपको एलएमपी गलत बता भी दे, हालांकि ऐसा होता नहीं है, पेशेंट जिसे ये नहीं पता प्रेगनेंसी हो गई और मुझे पता नहीं है, मेरा प्लान नहीं है और मैंने टर्मिनेशन करवानी है, फिर उसे ये भी नहीं पता कि डॉक्टर को एलएमपी बताने से ये पता चल जाएगा कि इसे प्रेगनेंसी है. और अगर पेशेंट को प्रेगनेंसी है तो क्या उसे कोई साइन सिम्टम्स नहीं होंगे, कोई डिस्कम्फर्ट नहीं होगा? और 26 वीक्स में कौन सा ऐसा बच्चा है जो मूव ही नहीं कर रहा? और फिर कौन सी ऐसी प्रेगनेंसी है कि वो आपको सेंट्रल मैस भी नहीं मिला, यूट्रस भी लार्ज नहीं मिली, आपको फीटल पार्ट्स भी नहीं मिले? देखो ये ठीक है, प्रेगनेंसी को वर्टिकल लाइन को मैं निकाल दूंगी. हाइड है ना बात जो आपने की है. हाँ, अगर पेशेंट का एमिनोरिया है, 1 month का, 2 month का, 3 month का, जितना भी है, इफ योर पेशेंट इज इन रिप्रोडक्टिव एज एंड इज हैविंग एमिनोरिया, देन यू आर सपोज्ड टू एक्सक्लूड प्रेगनेंसी. एमिनोरिया के बगैर आप प्रेगनेंसी को कैसे ऐड कर सकते हो? वो जो बात है, वो ड्यू हर्ज में भी लिखी हुई है, वो बेसिकली वो लाइन क्या है एग्जैक्टली, एनी फीमेल ऑफ रिप्रोडक्टिव एज प्रेजेंटिंग विद एमिनोरिया, प्रेगनेंसी मस्ट बी एक्सक्लूडेड. आपने वो एमिनोरिया गायब कर दिया दरम्यान से. ठीक है, ठीक है. जब भी इरेस्पेक्टिव ऑफ शी इज मैरिड और अनमैरिड, रिप्रोडक्टिव एज में है और एमिनोरिया के साथ है, तो आपने प्रेगनेंसी रूल आउट कर दिया. अगर एमिनोरिया नहीं है, नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल है और आपको, तो आप कैसे कह सकते हैं कि वो उसे प्रेगनेंसी है?
ठीक है, माय सेकंड डिफरेंशियल इज ओवेरियन मेलिग्नेंसी, ऑल्दो इट इज लेस लाइकली, चलो बट पहला सिंस भी ओवेरियन था, अब दूसरा भी ओवेरियन हो गया, वो बिनाइन था, वो बिनाइन था, तो ये अब मेलिग्नेंट है. योर फर्स्ट डिफरेंशियल इज ऑन द बेसिस ऑफ हिस्ट्री एग्जामिनेशन एंड अवेलेबल इन्वेस्टिगेशंस, माय प्रोबेबल फर्स्ट डिफरेंशियल डायग्नोसिस इज सम ओवेरियन मैस दैट कैन बी मोस्ट प्रोबेबली बिनाइन बट कैन बी मेलिग्नेंट एंड विल बी कंफर्म्ड ऑन हिस्टोपैथोलॉजी. ये बात खत्म हो गई, अच्छा, अलग अलग नहीं बताने, एक ही दफा इसलिए बिनाइन कि और मेलिग्नेंट इकट्ठे ओवेरियन, पर. आपको तो अभी तक ओवेरियन मैस ही पता चला है ना, हाँ जी वो बिनाइन भी हो ठीक है. सकता है और वो भी हिस्ट्री की बेसिस पे प्रोबेबली दैट इज बिनाइन, बट अगर उसमें कोई मेलिग्नेंट कंपोनेंट मौजूद है जो कि एडवांस्ड मेलिग्नेंसी नहीं है, तो वो आपका हिस्टोपैथोलॉजिकल डायग्नोसिस है. हाँ, ओके अगर ये ठीक है. वो रिस्ट्रिक्टेड मोबिलिटी होती, पेशेंट का वेट लॉस होता, कोई लिवर की इन्वॉल्वमेंट होती, तो फिर आपने कहना था प्रोबेबली इट इज मेलिग्नेंट विद एडवांस्ड मेलिग्नेंसी या मेटास्टेसिस. यानी इनको ये दो नहीं आपका बना सकती, एक इनको इकट्ठा डिफरेंशियल ही होता बनाना है. है. व्हाट इज योर सेकंड ठीक है. डिफरेंशियल डायग्नोसिस? सेकेंड डिफरेंशियल डायग्नोसिस इज फाइब्रॉइड यूट्रस, बट इट इज लेस लाइकली बिकॉज माय पेशेंट हैज नो हिस्ट्री ऑफ द हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग और मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज. माय थर्ड डिफरेंशियल इज एंडोमेट्रियोमा, बट इट इज ऑल्सो लेस लाइकली बिकॉज एंडोमेट्रियोमा देर इज नो What हिस्ट्री is ऑफ द difference between पेन ovarian डिस्मेनोरिया. mass and endometrioma? ओवेरियन मैस इज ओवेरियन मैस, एंड And what is यस बोथ आर definition of ओवेरियन मैस, endometrioma? बोथ आर ओवेरियन मैसेस, Then बट द बट द ओवेरियन मैसेस कैन, बट द एंडोमेट्रियोमा कैन नॉट यूजुअली ग्रो टू द 26 वीक साइज मैस, एंड ऑल्सो देर इज हिस्ट्री ऑफ द डिसमेनोरिया एसोसिएटेड, एंड इफ शी वॉज मैरिड देन डिसपेरोनिया और यार देखो, डिसोसिएटेड आपने विद पहला एंडोमेट्रियोमा. डिफरेंशियल अपना बना दिया ना ओवेरियन मैस, ठीक है, ठीक है. अब फाइब्रॉइड बना ओवेरियन दिया. मैस में आपका बिनाइन ओवेरियन सिस्ट, बिनाइन में ठीक आपका है. क्या आता है? फोलिकुलर सिस्ट है, कॉर्पस ल्यूटियल सिस्ट है, एपिथेलियल है, सर्टोलाई लीडिंग सेल्स है एंड जर्म सेल ट्यूमर्स है, वो आपके जी सारे आ जाते हैं, ठीक है. फिर आपके मेलिग्नेंट भी जो है ओवरी के एपिथेलियल है, सर्टोलाई लीडिंग है या जर्म सेल है, वो सारे आ जाते हैं. फिर जब आपने एक दफा ओवेरियन कह दिया, उसमें आपका एंडोमेट्रियोसिस, उसमें आपका ट्यूबो ओवेरियन मैस, ईच एंड एवरी थिंग ओवरी की जो भी ओवेरियन ट्यूमर हो सकता ट्यूबोसिटमा है बेसिन में ही आ गया. वो आ जाता है. अब अगला, जब आप एक डिफरेंशियल आपने बना दिया, फिर उस डिफरेंशियल में आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ये होता है, वट इज प्रोबेबली दिस ओवेरियन मैस, कि अब इसकी नेचर क्या है? बिनाइन है, मेलिग्नेंट है? आपने हिस्ट्री की बेसिस पे ये डिफाइन कर लिया दिस इज बिनाइन. फिर ठीक है. कौन से ऐसे फीचर्स हैं और किस बेस पे वट कैन बी प्रोबेबल नेचर ऑफ दिस ट्यूमर? अगर आपके पेशेंट को सीवियर डिसमिनोरिया होता, लोअर एब्डोमिनल पेन होता, क्रोनिक पेल्विक पेन होता, रिस्ट्रिक्टेड मोबिलिटी ऑफ मैस होती, यूनिलैटरल होती, सॉलिड सिस्टिक और साइज भी कंसिस्टेंसी इसका कम होती, होता. देन इट वुड हैव बीन एंडोमेट्रियोमा. योर पेशेंट इज नॉट हैविंग डिसमिनोरिया, नो लोअर एब्डोमिनल पेन, नो क्रोनिक पेल्विक पेन एंड मैस इज फ्रीली मोबाइल, ऑल दीज फीचर्स एंड रेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल, All these features exclude endometriosis. इसके अलावा कौन सी ऐसी बात है इस पेशेंट में जिसकी बेसिस पे आप उसे एंडोमेट्रोसिस या 26 वीक्स का एंडोमेट्रियोमा कहें? एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली, जो एंडोमेट्रियोमा है या एंडोमेट्रोटिक जो सीस्ट होती है, वो 8 to 10 वीक्स या 12-14 से बड़ी होती ही नहीं है. जी ऐसा हो सकता है कि इतनी बड़े 26 वीक्स की एंडोमेट्रोसिस हो और पेशेंट की क्वालिटी ऑफ लाइफ इफेक्ट ना हुई हो और वो सीवियर उसे पेन ना हो कि वो इंजेक्टेबल ना लेती हो. इज इट पॉसिबल? नहीं, ऐसा नहीं हो फिर सकता. क्यों बोला? तो इसका मतलब कि उस मुझे ये नहीं ठीक पता है, था ना कि इनको देखो, लग आपकी रहा. जो बिनाइन ओवेरियन है उसकी आप लिस्ट बनाते हो. फोलिकुलर सिस्ट अप टू 3 सेंटीमीटर और लेस देन 3 सेंटीमीटर आपकी निकल गई.
कॉर्पस ल्यूटियम लेस देन 3 सेंटीमीटर और निकल गया। उसके बाद आपके आ जाते हैं एंडोमेट्रोसिस ट्यूबो ओवेरियन मैसेज, उसमें आपके पेशेंट को फीवर होगा, एंडोमेट्रोसिस के ये सारे फीचर्स होंगे। ट्यूबो ओवेरियन मैस है, पेशेंट को फीवर होगा, लोअर एब्डोमिनल पेन होगा, वजाइनल डिस्चार्ज होगा, एनी हिस्ट्री ऑफ प्राइमरी पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस होगा, पीआईडी हो नहीं सकता, शी इज अनमैरिड, इंस्ट्रूमेंटेशन हुई नहीं है, ईएनसी हुई नहीं है, अनमैरिड है, कोई डिस्चार्ज नहीं है, पेन नहीं है, फीवर नहीं है, आपका ट्यूबो ओवेरियन मैस निकल गया, ठीक है। फिर आपके पेशेंट की एज है, इस एज में मोस्ट कॉमन ट्यूमर्स जर्म सेल ट्यूमर्स होते हैं, एपिथेलियल पोस्ट मेनोपॉजल एज में होते हैं, बिनाइन और मेलिग्नेंट, वो आपके वैसे निकल गए, ठीक है। और जो सर्टोलाइन लीडिंग है वो बॉर्डर लाइन एज पे आते हैं, लेकिन इस एज ग्रुप में जो बिनाइन ओवेरियन ट्यूमर्स मोस्ट कॉमन है वो आपके जर्म सेल ट्यूमर्स है। जर्म सेल में फिर आपका आता है डिस्जर्मिनोमा, टेराटोमा, मेचोर एंड इमेचोर, यही तीन है ना। अब इस पेशेंट की मोस्ट प्रोबेबल ओवेरियन ट्यूमर या तो ये है जो जर्म सेल है, डिसजर्मिनोमा, टेराटोमा, मेचोर एंड इमेचोर, मेचोर इज नॉन मेलिग्नेंट एंड इमेचोर इज मेलिग्नेंट। उसके बाद अगर ये बिल्कुल ही सिस्टिक होती मैस तो आपका सीरस एंड म्यूसिनस जो एपिथेलियल है, सीरस सिस्ट एंड म्यूसिनस सिस्ट, जो के इस इतने बड़े साइज की भी हो सकती है, सिस्टिक है और वो सारा। अब मोस्ट, अब हिस्ट्री और एग्जामिनेशन की बेसिस पे आपके पास अब ये 5 चीजें बच जाती हैं, लेकिन जो सीरस और म्यूसिनस है वो भी आफ्टर 30s होती हैं, ऐसे ना, या 20 इयर्स पे होते हैं, नहीं होते उस पे मोस्ट कॉमन, लेस देन 5% केसेस में हो भी सकते हैं एपिथेलियल, लेकिन 95% जर्म सेल प्रोबेबल तो जर्म सेल ही है ना, 90% 95% जर्म सेल है जी। बेटा बेटा मैं इन्हें पूछूंगी आके, ठीक है। तो अब आपकी डिफरेंशियल डायग्नोसिस नैरो हो गया या नहीं हुआ? लेकिन फिर डिफरेंशियल को रूल आउट भी तो करना है ना, मतलब वो तो मैंने फर्स्ट डिफरेंशियल आपका था ओवेरियन मैस दैट कैन बी बिनाइन और मेलिग्नेंट ऑन द बेसिस ऑफ हिस्ट्री एंड एग्जामिनेशन, प्रोबेबली इट इज नॉट मेलिग्नेंट बट विल बी कंफर्मड ऑन हिस्टोपैथोलॉजी एंड ऑफ द बिनाइन ट्यूमर्स ऑन द बेसिस ऑफ हर एज, हर हिस्ट्री, हर फाइंडिंग्स एंड ईच एंड एवरीथिंग, प्रोबेबली इट इज जर्म सेल, ये हो गया। योर सेकंड डिफरेंशियल डायग्नोसिस इज एनी यूट्राइन मैस दैट कैन बी प्रोबेबली सब सिरोजल फाइब्रॉइड एज पेशेंट इज हैविंग नो मेंस्ट्रुअल कंप्लेंट्स, ऐसे ना जी जी। एंड योर थर्ड डिफरेंशियल डायग्नोसिस इज मैस ऑफ नॉन गायनेकोलॉजिकल ओरिजिन, ठीक है, बस डायरेक्ट नॉन गायनेकोलॉजिकल वाला थर्ड डाल दूं, बाकी ना डाल। अब बार बार अब ओवरी का इधर से कान पकड़ो, इधर से कान पकड़ो, बात तो एक ही है ना। और इस पेशेंट में नॉन गायनेकोलॉजिकल ओरिजिन का मैस लाइकली है, इसलिए कि पेशेंट को एब्डोमिनल मैस, फीलिंग ऑफ मैस के अलावा कोई और गायनेकोलॉजिकल कंप्लेंट नहीं है। हाँ जी ठीक है। तो ये जो आपकी होती है मेसेंटेरिक सिस्ट है, या सम टाइम बोन का ट्यूमर हो सकता है, गट का हो सकता है, कोई भी हो सकता है, ओमेंटम का हो सकता है, अगर गट का होता तो उसे जीआईटी के सिम्टम्स होते, लेकिन ये मेसेंटेरिक या ओमेंटल या बोन का कोई भी ट्यूमर पॉसिबल है ना हो उसे या नहीं है? हाँ जी बिल्कुल, ये मेकल्स डाइवर्ट, मेकल्स वाला रखा होता था हमने कि था नॉन गायनेकोलॉजिकल, छोटा सा होता है, बट ये कि ये जो मेसेंटेरिक सिस्ट होती है या ये जो रिट्रोपेरिटोनियल मैसेज होते हैं ये लाइकली है। इवन हमारी ट्रेनिंग में एक पेशेंट भी थी हमारे पास, प्रेगनेंसी थी उसकी 24 समथिंग वीक्स पे, स्कैन पे उन्होंने ओवेरियन मैस दे दिया, लेप्रोटमी हो गई, ये लेप्रोटमी पे जाके पता चला कि दैट मैस वाज रिट्रोपेरिटोनियल, उसे फिर ओपन क्लोज किया और रेफर टू सर्जरी कर दिया, ठीक है ठीक है ठीक है। अब मैनेजमेंट के जाने से पहले हिस्ट्री एग्जामिनेशन का थोड़ा सा बता दें जी। हिस्ट्री एग्जामिनेशन ठीक है, अच्छा मैनेजमेंट, बिफोर मैनेजमेंट आई नीड टू कंप्लीट माय मिसिंग इन्वेस्टिगेशंस, आई नीड हर अल्ट्रासाउंड
और वही उसमें सारी बातें भी, विच इन विच आई नीड टू सी द ओरिजिन ऑफ द मैस, एंड इफ इट इज ओवेरियन आई विल नीड टू सी द प्रेजेंस ऑफ द सॉलिड कंपोनेंट्स एंड द मल्टीलोक्युलर एंड प्रेजेंस ऑफ द असाइटीज और एनी डॉपलर ब्लड फ्लो. ओके, यूट्रस इज 6 x 4 x 3 cm. जी. एंड मैस 24 x 16 cm सॉलिड मैस ओरिजिनेटिंग फ्रॉम ओरिजिन यूट्राइन फंडस बायलेटरल एडनेक्स आर नॉर्मल. नॉर्मल ओवेरियन पर कर दे. आज क्यों ओवेरियन तैयार किया था इसको, यार, फिर उसको देखो फाइब्रॉइड आपने बनाने को. अपने दिमाग में ओवेरियन को अच्छा फिक्स किया हुआ है, डिस्कशन ठीक हो है? जाती, यू आर उसकी नॉट डिस्कशन हो थिंकिंग जाती ना, ऑफ मुझे वो मुश्किल लगवा पॉसिबिलिटीज. देगी. हाँ जी ठीक है सही आपके है. दिमाग में शुरू से ओवेरियन है. अब बताओ, ओवेरियन तो आया ही नहीं अल्ट्रासाउंड पे. देन व्हाट इज फन ऑफ हैविंग ट्यूमर मार्कर्स, सीटी स्कैन एंड फलाना डिटेल्स ऑन वो अल्ट्रासाउंड? अल्ट्रासाउंड पे डिपेंड करता था, वो इसलिए कहा था कि इन्वेस्टिगेशन विल डिपेंड अपॉन अल्ट्रासाउंड. हाँ, तो दैट्स ऑल. लेकिन अगर अगर उसने मुझे उसमें वो कुछ जो भी नहीं इतनी दिया, डिटेल्स उसकी बता के और वो सीटी अगर आप पहले बोल देते हो ना, तो एग्जामिनर ने आपको पहले उधर से ही ले जाना है. व्हाट विल यू सी ऑन सीटी स्कैन? भाई आप पहले ये तो कंफर्म कर लो ओरिजिन ऑफ मैस क्या है, सिंपली यू कैन मगर से. बता के तो जाना है ना इन्वेस्टिगेशंस में, कि मुझे ये भी मेरे माइंड में नहीं, है. आपको कोई भी मना नहीं करता. देखो, इसका ये क्लियर इंप्रेशन ये आया, यू आर 100% श्योर दैट दिस इज ओवेरियन मैस एंड यू आर नॉट थिंकिंग ऑफ एनीथिंग एल्स. एंड इवन यू आर नॉट बॉदरिंग अल्ट्रासाउंड. ठीक है, वो आपकी अप्रोच ठीक है ऑन दी बेसिस, इसलिए कि आपकी जो फर्स्ट डिफरेंशियल है दैट इज ओवेरियन, सेकंड कैन बी यूट्राइन फाइब्रॉइड सब सीरोजल, एंड थर्ड कैन बी मैस ऑफ एंडोमेट्रियल ओरिजिन, एंड माय फर्दर इन्वेस्टिगेशंस विल बी अकॉर्डिंग टू अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट. अगर ये नॉन गायनेकोलॉजिकल ओरिजिन का मैस आ जाता, तो अब आपने तो उसका कुछ सीटी या भी नहीं चाहिए. बायलेटरलिटी, असाइटीज, सॉलिड कंपोनेंट, ये चीजें नहीं देखनी थी. डिफरेंशियल का मतलब ही ये होता है कि ऑल दो मुझे 90% चांस है कि ये ओवेरियन हो, सेकंड आपका वो डिफरेंशियल होता है कि जो अगर फर्स्ट आपका नहीं है तो सेकंड इज प्रोबेबल. सेकंड आपका ऊपर भी आ सकता है, नीचे भी जा सकता है. जो थर्ड होता है वो लीस्ट लाइकली होता है, बट दैट आल्सो कैन बी प्रेजेंट, ऐसे ना? तो अगर आपने अपना ट्यूमर मार्कर्स, सीटी और वो सारी चीजें पहले ही बता दी, तो इसका मतलब ये है कि आपने अपने दिमाग को ओवरी तक फिक्स कर लिया, और वो जो आप डिफरेंशियल्स बना रहे हो वो आप फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हो. अब फाइब्रॉइड आ जाता है, यू विल नीड नथिंग. अगर मैस नॉन गायनेकोलॉजिकल ओरिजिन का आ जाता है, कोई रिट्रोपेरिटोनियल आ जाता है, तो उसमें भी आपकी ये सारी ओवरी की जो आपने डिटेल्स बताई हैं, दैट आर यूजलेस. अच्छा अभी, अब अगर ये सब सिरोजल फाइब्रॉइड है इसमें, तो फिर मैं कंफ्यूज हो गई कि पेशेंट अनमैरिड है और उसको प्रेशर सिम्टम्स है, इंडाइजेशन है, फीलिंग ऑफ मैस है, तो इसको मैंने करनी, उसको मैंने इसका मतलब सर्जिकल प्लान देना है, और चूंकि 26 वीक साइज है तो फिर इसका मैंने इंसीजन कौन सा देना है, और 26 वीक साइज सब सिरोजल फाइब्रॉइड, फेनेंसिल से भी निकल आएगा है ना डॉक्टर शाजिया, या मुझे मिडलाइन देना.
हेलो डॉक्टर रीता, मैं आपकी आवाज नहीं आ रही। 26 वीक साइज का जो सबसिरोसल फाइब्रॉइड है उसके लिए मैंने, अब आ रही है? आ रही है, आ रही है। मैनेजमेंट शुरू करूं? ओके करो। अब आपको डीबी का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? हेलो। हाँ जी जी। और वो जो होता है ना मुझे लगता था कि मैंने जी जी मैंने मुझे लगता था कि मैंने ओके जाओ फिर। हाँ जी, मेरा ख्याल था कि जैसे हम हिस्ट्री में सारे रूल आउट करते हैं तो उनको बता भी सकते हैं सारे डिफरेंट, ठीक है, बट ये कि वो जो आपने, लेकिन अब मुझे पता लग गया कि ओवेरियन फाइब्रॉइड और नॉन गायनेकोलॉजिकल। हाँ, कि अगर आप, आपका सिर्फ आप सिंपली ये कहते हो माय फर्दर इन्वेस्टिगेशंस विल डिपेंड ऑन अल्ट्रासाउंड फाइंडिंग्स, ठीक है। After completing the missing investigations, I need my first step of the management will be counseling. I will counsel the patient and the family about the diagnosis that she is having the subserosal fibroid. I will tell her about the benign nature of the disease, but since it is affecting the quality of the life, that she is having the pressure symptoms, she has feeling of the mass which is causing perineal heaviness and lower abdominal pain, and she is experiencing indigestion. So it needs to be treated. My aim of management are to correct her comorbidities and to give her the different options of the treatment and help her arrive at decision. Since my patient is anemic and she is hepatitis C positive, so I will involve the multidisciplinary team, including the physician, anesthetist, and the hematologist, and I will build up her hemoglobin, and I will treat her, and I will investigate and treat her hepatitis C status accordingly. Since she has a mass which is not causing the menstrual irregularities and her hemoglobin is 8, there is no urgency of her anemia with the help of the parent in the form of the IV iron अब तो मैंने जगह भी चेंज कर ली जी बेटा। हाँ जी, अब आपको क्लियर है? अब क्लियर हो गई ना? हाँ जी, हो गई है। अब ये मीटिंग अच्छा खत्म होगी तो सेम लिंक से रीज्वाइन हो जाएगी जी, ठीक है। Since she is having a benign mass which is and do not have the menstrual irregularities, and so there is no hurry of building up hemoglobin, so I will build up her hemoglobin with the help of the IV iron in the form of the iron sucrose. I will give her 8 doses of the iron sucrose. Abdul Adi ko niche bata 8 doses of the iron sucrose on injectable iron, because my patient is having anemia, but I will not go in favor of the blood transfusion because there is no hurry of building up her hemoglobin. There is benefit of giving the IV iron because of the directly observed therapy. But because